शीर्षक: चोंचू चिड़िया और भारी पत्थर। एक बार जंगल में बहुत तेज प्यास लगी थी, लेकिन पानी एक गहरे और भारी पत्थर के नीचे दबा था। बड़े बड़े जानवर, भालू और शेर उस पत्थर को हटाने की कोशिश कर रहे थे, पर पत्थर टस से मस नहीं हुआ। तभी नन्ही चोंचू चिड़िया वहां आई। सब हंसने लगे। जब हम इसे नहीं हिला पाए तो तुम क्या करोगी? चोंचू चुप रही। उसने अपनी छोटी सी चोंच से पत्थर के नीचे की मिट्टी को धीरे धीरे खोदना शुरू किया। बाकी छोटे जानवरों ने भी यह देखा और वे भी मिट्टी खोदने लगे। थोड़ी ही देर में मिट्टी हटते ही पत्थर खुद लुढ़क गया और ठंडा पानी बाहर निकल आया। सबको पानी मिल गया। बड़े जानवर हैरान थे कि एक छोटे से दिमाग और मेहनत ने वह कर दिखाया जो ताकत नहीं कर पाई। सीख: ताकत से ज्यादा दिमाग और एकता में बल होता है।